Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना न्यू अपडेट तेज 26 तारिख में बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप नहीं पारे बात्यार रूप तेज लघुचाप नहीं पारे भयंकर रूप लघुचाप बात्यार रूप नहीं पारे बोली आईएमडी पक्षर सूचना मिलता बेले ओडिशा रे दुर्गा पूजा वर्षा पवन में भिजवा नहीं संभावना तेज जाना पाणीपाग को नहीं डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडियो को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज एथर वर्षा भिजिब पार्वण दुर्गा पूजार षष्ठी और सप्तमी दिन राज्यर अधिकांश स्थान में प्रबल वर्षा हो सेप्टेम्बर 25 कि 26 बेलू बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होवार आशंका पाणीपाग को बिगाड़ एपरिकी पूरा पार्वण फिका पड़ साधारणतः मौसुमी प्रत्यावर्तन पर सृष्टि होता लघुचाप गुड़िक अत्यंत शक्तिशाली होता और अधिक घनीभूत हो बात्या को निमंत्रण करुथारू दुर्गा पूजार पाग को नहीं एबेठारू आशंका सृष्टि है एपरिकी संभाव्य लघुचाप बात्या परिस्थिति सृष्टि करें बोली पाणीपाग विज्ञानी मैंने आकलन कर सेप्टेम्बर शेष सप्ताह बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हो और यह प्रभाव में लघुचाप सृष्टि हो बल गोटाइब प्राथमिक आकलन यह लघुचाप सदृश लघुचाप और अवपात परिणत हो पारे बोली आकलन करदि से समय सामुद्रिक स्थिति और बात्या सुहाउथवा कारक गुड़िक अनुकूल रहे तेज यह लघुचाप बात्यार परिणत होगा नहीं रही आशंका को एड़ाई दि जाई न पारे पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहते विभिन्न मॉडल अनुसार आसंता 25 कि 26 रे उत्तर बंगोपसागर और संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि हो यह घनीभूत हो अवपातर रूप नेबार संभावना रही यह प्रभाव में राज्य 26 रु पागरे परिवर्तन आसो और 27-28 तारिख में राज्यर अधिकांश स्थान में वर्षा हो एपरिक दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा कराइबार संभावना रही 29 तारिख में पश्चिम ओडिशा दे यह छत्तीसगढ़ और पर नागपुर आड़ को जीव तेणु 29 वर्षा संभावना रही 28 तारिख षष्ठी पूजा आरंभ होउथारु षष्ठी और सप्तमी पूजा समय वर्षा हो पारे बोली प्रोफेसर पशुपालक कहते अन्यपटे बर्तमान देश मौसुमी प्रत्यावर्तन आरंभ हो जाइथिबा बेले एबे जेकोसी लघुचाप सृष्टि हेले ताहा उपरे पाणीपाग केन्द्र नजर रखि थाए अतीत में यही समय अनेक बात्या सृष्टि होइछि 2019 मसीहा सेप्टेम्बर मासरे अरब सागर रे हिक्का बात्या सृष्टि होइथिला 18 सेप्टेम्बर में बंगोपसागर डाय सृष्टि होई 21 सेप्टेम्बर में यह गोपालपुर निकट में स्थलभाग अतिक्रमण करथिला सेपरी 2021 बात्या गुलाब सेप्टेम्बर शेष बेलू सृष्टि होई ओडिशार सामान्य दूर में अर्थात आंध्र निकट में स्थलभाग अतिक्रमण करथिला हैदराबाद स्थित भारतीय सामुद्रिक गवेषणा केन्द्र रिपोर्ट अनुसार अंडमान सागर अंचल में अभ्यंतरण तरंग प्रभाव में सेप्टेम्बर मध्यभाग नवेम्बर प्रथमार्ध जाए सामुद्रिक तापमात्रा बंगोपसागर अन्य अंचल तुलन में अधिक रही है तथा यही समय उत्तर पश्चिम प्रशांत महासागर सृष्टि बात्यागुड़िकर अंशविशेष यही अंचल को माड़ी आसवा फल सामुद्रिक तापमात्रा और वायुमंडल पारिपार्श्विक स्थिति शक्तिशाली बात्या सृष्टि कर सहायक होता है पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुଯାयी झारखंड उपरे वर्तमान एक घूर्णिबलय रही आसंता 4 दिन पर्यंत यह स्थिति जारी रहिबा सहित अनेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी जनित वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछे तेज दुर्गा पूजा पूर्व ओडिशार उत्सव मुखर परिवेश को एक बड़ झटका लगिपे भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी पक्षर दशहरा समय राज्यर विभिन्न जिले में व्यापक वर्षा बोली पूर्वानुमान करिछे वर्षार संभावना जो दुर्गा पूजा धूमधाम पालन होगा नहीं अनिश्चितता सृष्टि करुवा बेले लोके आशावादी अच्छा जे पाग भल रपटे बात्या को नहीं बढ़ुची भय कर कौन कारण ना बोली पाणीपाग विभाग तरफ कहुता बेले सतर्क रहा परामर्श दी जाए तेज पाणीपाग अधिकारी मैंने सतर्क कर सेप्टेम्बर 25-26 मध्य बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही है जहाँ दुर्गा पूजा उत्सव को फिका कर संभावना रही है राज्य में सेप्टेम्बर 21 पर्यंत वज्रपात सहित प्रबल अति प्रबल वर्षा पूर्वानुमान कर आईएमडी सेपटे 40 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना अच्छी जहाँ पूजा प्रस्तुति में बाधा सृष्टि करें मंडप निर्माण में विलंब करें और बाह्य कार्यकलाप जड़ित लोकों असुविधा सृष्टि करें दुर्घटना एड़ाइवाई बासिंदा मानक सतर्क रहा अस्थायी गठन को सुरक्षित रखा और सुरक्षा सतर्कता पालन करने को परामर्श दी जाए वर्षार आशंका सत्वे राज्य में विजया दशमी प्रस्तुति जारी रही तेज अक्टोबर 2 रे विजया दशमी पालन होगा जाऊँगी एने जोरसोर प्रस्तुति चली ओडिशार विभिन्न अंचल में कारीगर और आयोजक माने पेंडाल निर्माण और भव्य
ସାଜସଜା ପାଇଁ ଅକ୍ଲାନ୍ତ ପରିଶ୍ରମ କରୁଛନ୍ତି। ଲୋକେ ଏହି ଉତ୍ସବକୁ ପାଳନ କରିବା ପାଇଁ ନୂତନ ପୋଷାକ, ମୂର୍ତ୍ତି ଏବଂ ସାଜସଜା ମଧ୍ୟ ସାମଗ୍ରୀ କିଣୁଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁଛି। ତେବେ ବାତ୍ୟାକୁ ନେଇ ସେପଟେ ଭୟ ବଢ଼ୁଛି। ଲୋକଙ୍କ ମନରେ ଛନକା ପଶୁଥିବା ବେଳେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସତର୍କ ରହିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି। କୌଣସି ଭୟଭୀତ ହେବାର କାରଣ ନାହିଁ ବୋଲି କୁହାଯାଇଥିବା ବେଳେ ସମସ୍ତ ଲୋକଙ୍କୁ ସତର୍କ ରହିବା ପାଇଁ ପରାମର୍ଶ ଦିଆଯାଇଛି।